एक बार हितधाम में थे तो 10-5 लोग उनके साथ थे और ऐसी लड़की थी तो 10-5 लोग नौजवान सब ऐसे हमारे पास आए, बोले श्री जी ने इनको दर्शन दिए हैं, वो आपके दर्शन के लिए आई है। हम कहा हमारी श्री जी स्वामिनी, उनको श्री जी ने दर्शन दे दिया तो हमको उनके पास दर्शन करने जाना चाहिए, अब उनको जरूरत क्या हमारे पास आने की, पर चलो बुलाओ। अब वो तो मार माला पहने और सब लोग वैसे सब ड्रामा बनाए हुए थे, सामने आए बैठे, उनका बच्चा आंख में आंख मिलाए, उनका बच्चा तुम्हें श्री जी के दर्शन हुए? नहीं महाराज जी, स्वप्न में हुए। उनका नहीं बच्चा, स्वप्न में तुम्हें श्री जी के दर्शन हुए? बोले नहीं। तो उनका बच्चा काहे कोई नाटक, ये 10 लोग तुम्हें पूज रहे, नरक जाओ।